आईआईटी कानपुर की एक रिपोर्ट है जो कहती है कि E20 से गाड़ी के माइलेज में कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता। कुछ छोटा मोटा फ़र्क पड़ता हो तो बात अलग है। इंजन डैमेज नहीं होता है। सच कहूँ ना, पिछले कुछ दिनों से मुझे भी लग रहा था मेरी गाड़ी के माइलेज में कुछ फ़र्क पड़ गया है। अब ये रिपोर्ट देख के मुझे यकीन हो गया है गाड़ी के माइलेज में कोई फ़र्क नहीं पड़ा, सब मेरा ही वहम था। बेकार में शोर मचा रखा है लोगों ने, E20 से ये हो गया, E20 से वो हो गया। आप भी सोच लो एक बार, आपका भी वहम है या सचमुच फ़र्क पड़ा है।